इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया है इसका, तो ये चेक करें चार्जिंग की लाइट इसकी जो है ना ये ऑन नहीं हो रही। ठीक है, ये चार्जिंग की इसकी लाइट ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ इसका। बिस्मिल्लाह, तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। ठीक है, बिल्कुल डेड कंडीशन है और इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। ये लिनोवो का क्रोमबुक है, ये लिनोवो 300E क्रोमबुक। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया है इसका, तो ये चेक करें चार्जिंग की लाइट इसकी जो है ना ये ऑन नहीं हो रही। ठीक है, ये चार्जिंग की इसकी लाइट ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ इसका। बिस्मिल्लाह, तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। ठीक है, बिल्कुल डेड कंडीशन है और इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेते हैं। ये बैक से इसको जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं ये स्क्रू ओपन करेंगे पहले। जी बिस्मिल्लाह, ये स्क्रू इसके ओपन हो गए हैं कंप्लीट। तो अभी इसका ये फ्रंट से इसका सी पैनल जो है ना ये ओपन करेंगे। ठीक है, ये कंप्लीट सी पैनल इसका ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह, लेंच ये ओपन हो गया। तो इसका ये कीबोर्ड का जैक है, ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, ये माउस का स्ट्रिप है। नीचे ये सी पैनल इसका ओपन हो गया। तो ये आ गया मदरबोर्ड हमारे सामने। जी, ये मदरबोर्ड आ गया सामने। तो इसके आप वोल्टेज चेक कर लेंगे, वोल्टेज बन रहे हैं या नहीं बन रहे। बिस्मिल्लाह, नहीं चाहिए अभी इसकी स्क्रीन जो है ना ये लगा कर लेंगे इसकी। ओके, ये स्क्रीन उतर गई इसकी। अब ये चार्जर लगा के इसको तो वोल्टेज चेक कर लेंगे, वोल्टेज इसके बन रहे हैं या नहीं। ठीक है, सप्लाई चेक कर लेंगे 3 वोल्ट की 5 वोल्ट की, ये बन रही है या नहीं। ठीक है, उसके बाद फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह, ने जी ये बोर्ड आ गया इसका बाहर। इसके वोल्टेज चेक कर लेंगे पहले पिन से कि ये कितने वोल्ट का चार्जर है, कितने वोल्ट जा रहे हैं आगे। जी बिस्मिल्लाह, इसके वोल्टेज जो है ना वो नहीं जा रहे आगे, बिल्कुल ही जो है ना इसमें डेड कंडीशन है। ये या तो ये इसकी वायर ख़राब है या फिर इसके ये जो डीसी पिन है ये प्रॉब्लम कर रही है। ठीक है, तो पहले तो इसका चार्जर जो है ना ये हम रिप्लेस करके चेक कर लेंगे, क्योंकि वैसे तो इसका चार्जर जो है ना ये ऑन हो रहा है, 15 वोल्ट का चार्जर है, लेकिन पिन के आगे से वोल्टेज नहीं जो है ना क्रॉस हो रहे आगे जा रहे। तो पहले चार्जर चेंज करके चेक करेंगे, उसके बाद फिर पिन चेक कर लेंगे, हो सकता है पिन ख़राब हो। जी बिस्मिल्लाह, ये चार्जर दूसरा लिया हमने। ठीक है, तो ये चार्जर जैसे ही मैं प्लग इन करता हूँ इसको। ठीक है, तो ये चेक कीजिएगा, ये जैसे प्लग इन होगा देखिए चार्जर बंद हो गया। तो ये शॉर्ट है मदरबोर्ड, इसकी शॉर्टिंग जो है ना क्लियर करते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर इसको देखते हैं। बिस्मिल्लाह, ये बोर्ड बाहर निकाल देते हैं पहले, शॉर्टिंग देख लेंगे इसकी कौन सा है ये शॉर्ट है। जी बिस्मिल्लाह, इसकी स्प्लाई वगैरह चेक की हैं, वो नहीं बन रही, बैटरी बिल्कुल डेड है। अभी दोबारा इसको पैक की है। ये इसकी जो सी पोर्ट टाइप सी की पिन है ये इसको भी जंग लगा हुआ है और ये पिन भी ख़राब है इसकी, तो ये वोल्टेज जो है ना वो क्रॉस नहीं कर रही। तो अब इसकी बैटरी को थोड़ा सा जो है ना हम चार्ज करके तो इसको ऑन करके चेक कर लेंगे एक दफ़ा कि ये चार्ज होके चलती है या नहीं चलती। तो बिस्मिल्लाह, ये हमने इसको बैटरी को जो है ना 11 वोल्ट देते हैं, तो इसको ऑन करके चेक कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह, ने चेक करेंगे, चेक किया आपने, लाइट इसकी ऑन हो गई है।
चेक करें जी, ये इसका डिस्प्ले भी शो हो गया है। ठीक है, तो इसकी ये पिन का ही इशू है, पिन इसकी नहीं मिल रही फ़िलहाल। पिन चेक कर लेते हैं, अगर मिलती है तो इसको इंशाल्लाह लगाते हैं। तो बाकी फ़िलहाल जो है ना ये नई प्रॉब्लम इसका हल हो रहा है, क्योंकि पिन इसकी जो है ना वो थोड़ी सी अभी मार्केट से आउट ऑफ सोल्ड है। तो इसको इंशाल्लाह चेक करते हैं, मार्केट से अगर मिल जाती है इसकी पिन तो फिर इसको लगा के तो इंशाल्लाह इसको पैक करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।